हम जानेंगे कि ये हमारे पास टाटा स्काई का ये रिमोट है, तो इसकी कैसे आपने सफाई करनी है, इसको ठीक करना एक बार। तो इसको आपने पहले ऊपर से करना होता है क्या? तो इसको हम खोलते हैं ऊपर से, और फिर जो है हमने यहाँ से खोला, हमने सेल निकाल दिया है इससे। और अब जो हम देखते हैं इसको कैसे आपने करना है। तो खोलने के लिए चाकू का इस्तेमाल किया जाता है। घर में अपने चाकू होता है, ऐसा ही अपने खोलने के लिए जा रही है। इसमें लॉक होते हैं ना, तो साइड में चाकू चल जाएगा। तो कई बार लॉक टूट भी जाता है, थोड़े बहुत टूट जाते हैं, प्रेस होकर ठीक हो जाते हैं। मेरे टेप लगाते हैं साइड में। तो ये देखते हैं फ्रेंड्स कैसे आपने खोलना है। चारों तरफ से खुलता है, हम सफाई करें और अब ये हम इसको भी करें। तो इसका सर्किट साफ किया जाता है। अगर आपके पास टाइम हो तो आप थोड़ा सा सोल्यूशन भी लगा सकते हैं अगर लगाना चाहें। नहीं खराब है, अगर सोल्यूशन नहीं लगाना है आपने, और इसको हमने लिया और इसको भी हम साफ करें। तो हम कीपैड साफ करें। और इसको वापस लगाना है। तो कीपैड, अच्छा इसमें आपने अगर चाहो तो इसको पानी और सरफ साबुन से साफ करके और सुखा के ड्राई करना है बिल्कुल कपड़े से। अगर गीला फिट कर दोगे तो रिमोट खराब हो सकता है। तो ये हम इसमें डाल देते हैं और ये हमने वापस सर्किट लगाना है। ये हमने ये लगा दिया और इसके ऊपर डालना होता है। तो एक बताओ, सर्किट के ऊपर बटन मैच हो जाते हैं? वो अपने आप ही फिट आ जाते हैं स्ट्रेट उसमें। अच्छा, और अब जो है इसमें हम ये लगा रहे हैं, इसका कवर है, ये IR सेंसर होता है इसके ऊपर। तो सारे IR वाले होते हैं, UV वाले भी होते हैं। FM फ्रिक्वेंसी पे भी आ गया ना अपने रिमोट में। और ये हमने सेल डाल दिया, हमारा सेल खराब है और ये हमारा तैयार हो गया। अभी ये हमारे सेल लीक हो रहे हैं, तो ये हम काम नहीं करेगा। शॉप है भाटिया क्रिएटिव इलेक्ट्रॉनिक्स, 4 नंबर शॉप है, BNR कॉलोनी नियर ब्लूमिंगडेल स्कूल, सेक्टर 15 हिसार। ये कॉन्टैक्ट नंबर है। यहाँ पर आप कई प्रकार की और एसेसरी भी और मंगवा सकते हैं, कोरियर्स के द्वारा आपको भेज देंगे। तो इस वीडियो को जरूर लाइक। अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप कर सकते हैं। तो ये हमारा जो चैनल है सुखदेव तनेजा, इसके नीचे यहाँ पर रेड सब्सक्राइब लिखा हुआ है, इसको आपने जस्ट टच करना है। तो ये हमारा चैनल सब्सक्राइब हो गया। अगर आप हमारी लेटेस्ट वीडियो का अपडेट चाहते हैं अपने मोबाइल या टैबलेट पे, तो ये बेल वाला आइकन है, इसको आपने टच करना है। तो आप जो है सारे नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर या टैबलेट पे आएंगे।